क्या तुमने कभी नोटिस किया है, अगर तुम्हें भी अचानक हिचकी आ जाए तो तुम्हारे आसपास बैठे हुए लोग तुरंत बोलते हैं भाई कोई तुझे याद कर रहा है। लेकिन सच बताऊं तो हिचकी का याद करने से कोई लेना देना ही नहीं होता। हाँ, ये एक्चुअली तब होती है जब हम जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं या ज्यादा हवा अंदर चली जाती है। उससे हमारा डायफ्राम जो लंग्स के नीचे एक पतली सी मसल होती है अचानक से कंट्रैक्ट कर जाता है, मतलब एकदम से सिकुड़ जाता है। और उसी से हिक जैसी आवाज निकलती है जिसे हम प्यार से हिचकी कहते हैं। तो अगली बार जब हिचकी आए ना, समझ लेना सिग्नल किसी के दिल से नहीं पेट से आया है।